नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण कुमार मौर्य। आज मैं नया वीडियो लेके आया हूँ। उससे पहले मैं अपने आप को कोर्स के बारे में बता देता हूँ। तो मेरा ऑनलाइन कोर्स चलता है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, जिसके अंदर आपको लाइफ टाइम सपोर्ट है। सॉफ्टवेयर आपको फ्री मिलेगा पूरे लाइफ टाइम तक। तो चलिए हम लोग फॉल्ट शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक पैनासोनिक कंपनी का टीवी है, जिसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि पैनल का जो है, इसका पैनल जो है ख़राब है। तो फॉल्ट किस तरह से वो हम लोग देखते हैं। आप देख सकते हो कि इधर लाइनिंग है, देखिए यहाँ साइड में भी लाइनिंग है और नीचे भी आपको एक तरह का लाइन बार दिख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉप भी यहाँ पर जल रहा हुआ है। ओके, देखिए कॉप इस तरह से यहाँ पर जल रहा है। तो ये फॉल्ट आज हम लोग रिपेयर करेंगे और पिक्चर ला के देखेंगे। ठीक है, तो पहले मैं बंद करता हूँ। उसके बाद में मैं एलवीडीएस कनेक्टर को निकालता हूँ, ताकि हमको प्रॉपर तरीके से जो पीसीबी है प्रॉपर तरीके से बाहर आ जाए और जिससे काम करने में थोड़ा आसानी हो। तो अभी मैं निकाल देता हूँ इसको। तो यहाँ पर कुछ लॉकें होती है, लॉकों को आपको उठा के आप यहाँ पर देखिए एक छोटा सा क्लिप दिया हो, जिससे आपको प्यार से उठाना है और उठा के पीसीबी को बाहर लेना है। तो ये बाहर निकल रहा है एक साइड से, अभी सेकंड साइड से भी निकालना है। तो ये इस तरह से ये बाहर आ गया। आपको एलवीडीएस कनेक्टर पहले निकाल देना है। एलवीडीएस जो स्ट्रिप लगी है उसको ऐसे निकालना है। ये एक टिकॉन के थ्रू आया हुआ है, तो इस तरह से। उसके बाद में अब जला हुआ जो पोर्शन है, अभी हम लोग वो देखने वाले हैं कहाँ पर कितना जला हुआ है, वो भी देखेंगे हम लोग। तो आप इस साइड में आइए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जला हुआ पोर्शन के अंदर हमको काम करना है। तो सबसे पहले कुछ रेजिस्टेंस लगे हैं, उसको हमको निकालना पड़ेगा। ये सब चीज़ों का हम डिटेल बताते हैं ट्रेनिंग के अंदर किस तरह से है, लेकिन फ़िलहाल आपको गाइड भी करते हैं कि किस तरह से आपको करना है। मार्किंग करके देते हैं ताकि आपको रिपेयरिंग करने में कोई तकलीफ़ ना हो। तो पूरा मार्किंग करके हम लोग देते हैं हमारे जो स्टूडेंट होते हैं उनको, ताकि वो रिपेयरिंग कर ले अच्छे से। क्योंकि ट्रेनिंग ऑनलाइन चलता है, तो सारी चीज़ें हम एक ही ट्रेनिंग के अंदर फॉल्ट को कवर नहीं कर सकते। तो जाहिर सी बात है, सपोर्ट के ज़रिए हम लोग आपको सब गाइड करेंगे। उसके बाद में कुछ ट्रैकें कट करनी होती है, वो ट्रैकें मैं भी कट कर रहा हूँ, जिसकी वजह से जो फाइनल के अंदर शॉर्टिंग है वो निकल जाएगा। जब वो शॉर्टिंग निकल जाएगा तो पिक्चर ऑटोमेटिक आ जाएगा। अभी पैनल के अंदर शॉर्टिंग है, इसीलिए आपको पिक्चर नहीं दिख रहा है और लाइनिंग दिख रहा है। तो ट्रैक मैं अभी कट कर रहा हूँ। उसके बाद में कट करने के बाद में हम लोग देखेंगे पिक्चर आया है कि नहीं आया है। ओके, तो ये अभी ट्रैक कट हो रही है, तो अभी देख लेते हैं हम लोग इसके बाद क्या पिक्चर आता है कि नहीं आता है। तो ट्रैकों को मैंने कट कर दिया। आप भी देख सकते हो ध्यान से कि कौन सा रेजिस्टेंस निकाला है और कौन सी ट्रैक के कट की है। क्लियर ही सब दिखेगा आपको, क्लियर एकदम। फोकस एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, ताकि आपको क्लियर ही दिख जाए। अभी देख सकते हैं इस तरह से जला हुआ किस तरह से है और कौन से ट्रैक हमने कट की है। अभी चलिए हम लोग इसको लगाते हैं। अभी लगाने के बाद में हम आपको पिक्चर देखेंगे, अभी पिक्चर आया कि नहीं आया है। अगर आ गया है तो ठीक है, नहीं आया रहेगा तो आगे और काम है वो भी करेंगे। तो फिलहाल उतना काम करके हम लोग देख लेते हैं। तो आपको ये सभी चीज़ें अभी कैसे ट्रेनिंग जो आप लेने जाते हो, तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि हर सारी चीज़ें एक ही ट्रेनिंग के अंदर कवर हो जाए। क्योंकि अगर आपको सपोर्ट रहेगा तो आप कोई भी फॉल्ट कर सकते हो, क्योंकि आजकल सपोर्ट जो होता है सब ऑनलाइन ही देते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास फॉल्ट आए तो ट्रेनर आपके घर पे आके आपको बताए। तो सारी चीज़ें ऑनलाइन होती है, इसीलिए ट्रेनिंग हमारी ऑनलाइन चलती है, जिसमें आपका टाइम बचे, पैसे कम लगे, ताकि आपको अच्छा नॉलेज मिल सके। और हमारा ट्रेनिंग का वीडियो होता है जो कि आपको देख देख के सीखना होता है। प्लस कुछ फॉल्ट आते हैं तो हम आपको यहाँ से गाइड कर लेते हैं और हमको बताइए। ग्रुप भी है हमारा, तो ग्रुप के ज़रिए देखिए, ये देखिए पिक्चर HDMI 2 लिखा हुआ आ रहा गया। अभी हम लोग पिक्चर लगा के देखेंगे। तो ग्रुप के ज़रिए आपको सपोर्ट भी है, जो लाइफ टाइम सपोर्ट है आपको।
फीस भी एकदम न्यूनतम रखा गया है ताकि आप जो अच्छे से ज्वाइन कर सकें। ठीक है, HDMI 2 लिखा हुआ आ गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, पिक्चर देखेंगे, पिक्चर लगा के। ओके, ये देखिए पिक्चर आ गया है। ठीक है, पिक्चर आ चुका है अभी। ओके,